फ्रेंड्स, अक्सर आप लोगों को छींकते हुए हे राम या फिर उनके जो भी भगवान होंगे उनका नाम लेते हुए सुनते होंगे। बट फ्रेंड्स, क्या आप जानते हैं कि इसके पीछे का कारण क्या है कि जब हम छींकते हैं तो भगवान के नाम लेते हैं या फिर जब हम छोटे थे तो भगवान का नाम लेने के लिए कहा जाता था। चलो मैं ही बता देता हूँ। फ्रेंड्स, जब भी हम छींकते हैं ना तो उसी समय हमारा हृदय 1 मिली सेकेंड के लिए बंद हो जाता है। और फ्रेंड्स, आप तो जानते हैं कि हमारा हृदय जब तक पंप करता है धड़कता है तब तक हम जीवित रहते हैं। तो फ्रेंड्स, अब आप समझ गए होंगे कि जब हम छींकते हैं तो उसी समय भगवान का नाम क्यों लेते हैं। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। तो यदि समझ गए हो ना, कर दो यार, तुम्हारे पैसे थोड़ी ना कट रहे, कर दो।